हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। थंडा जर काश आस्थमा ये सब रोग आपको जदि लगी रोचे बार बार होची ताले वीडियोटी आपण मु गोटे पत्र जोटा बासंग पत्र ता विषय किसी डिटेल्स कहबी। तो सेटा केमती कौन मुझे यूज कली आपण मैंने केमती कौन यूज कले तार बेनिफिट पाई परिबे सेटा जनइबी। तो बासंग पत्र देखंतु एटा। तो आपण मैंने बासंग पत्र को यूज करें थंडा कफ आस्थमा फीवर और पेट बथा कन्स्टिपेशन मैलेरिया जो मिर्गी रोग तापर नाकरु रक्त आसुले जॉन्डिस पाइल्स ट्यूबरकुलोसिस आ जो ब्लीडिंग दांतर माढ़ी जो ब्लीड हुए ब्लड बाहर से भी यूज करें। तो कौन केमती यूज करेंगे देखु। तो तार पत्र सबको आम छोट छोट खंड करदे भल से क्लीन करिकी बेसी पत्र नेबेनी 7-8टा नेबे जदि छोट छुआ किए हो तो गोटे 2टा पत्र भी हो कहीं बेसी रस आमको पीबार ना। बड़ लोक होते गोटे 15-20 ml ये प्रकार पी पारे। छोट छुआ होते गोटे 2 स्पून ही यथेष्ट। 5 ରୁ 7 दिन पर्यंत कंटिन्यूअसली पीबे से बड़ लोक हूँ कि छोट छुआ हूँ कहीं कमियाँ टाइम लगे किसी साइड इफेक्ट ना ही यार। ग्राइंडर दरदरा पीसीदेले हम ना शिଳରେ भी ग्राइंड करें को गोटे 10 मिनिट खंडे फुटा को छाड़दबा पानी जमती अधा हो फुटीगला सेटा को छाणी देकी ठंडा हाँपाई रखीदबा। ठंडा है आम अल्प महू पकईकी जहाँ भी पीवा से जी आम क्वांटिटी नवा से अनुसार महू अल्प देकी पीवा ना बहुत कड़ा लगे। थरे रेमेडीटा ट्राई करके देखंतु जो मानक भी ठंडा काश ये सब कमुनी से कमिज कहीं मुझे ट्राए करिजे तापर आपण मानक रिव्यूटा दौची। तो जदि आपण पाखे पत्रर माने पत्रटा मिल पारुनी आपण मानक ताले तार पाउडर सब भी मार्केट रे अवेलेबल अच्छी बासकाली पाउडर एमती सब नेम रे मिलूची। तो आपण से सब भी आनिकी अल्प यूज करें पानी रे फुटेकी। तो वीडियो केमती कौन लगिला से विषय जनइबे। थैंक यू फॉर वाचिंग।